बीन छींकता है और विश्व प्रसिद्ध पेंटिंग को गंदा कर देता है। वह इतना हैरान होता है कि वह अपना रुमाल निकालता है और पेंटिंग को जोर से पोंछता है, जिससे वह और भी गंदी हो जाती है। बीन घबरा जाता है। वह पेंटिंग को फिर से बनाना चाहता है, लेकिन उसे नहीं पता कि पेंटिंग कैसे बनाई जाती है। कुछ देर सोचने के बाद वह दरवाजे की ओर भागता है और दूसरों को अंदर आने से रोकने के लिए उसे बंद कर देता है। इसके बाद वह पेंटिंग को फर्श पर ले जाता है और उस पर थोड़ा थूकता है, फिर अपने कोट के कोने से उसे पोंछता है। पेंटिंग फ्रेम से बाहर गिर जाती है। बीन को पेंटिंग को वापस आकार में लाने के लिए क्या करना है, इस बारे में और भी कम जानकारी है। वह इसे चुपचाप प्रयोगशाला में ले जाता है और सुरक्षित रखता है। बीन पेंट थिनर ढूंढता है, उसे अपने रुमाल पर डालता है और उसे फिर से पेंटिंग में रगड़ता है। इस बार यह काम करता है। बीन उत्साहित है और जब उसे लगता है कि यह हो गया है तो पेंटिंग पर महिला का पूरा सिर गायब हो गया है। बीन इसके बारे में ज्यादा नहीं सोचता है और रुमाल लेता है और उसे बेतहाशा रगड़ता है। इस तरह पेंटिंग पूरी तरह से बर्बाद हो जाती है। वह पेंटिंग को प्रदर्शनी के प्रमुख के पास ले जाता है, जिसे कुचल दिया जाता है।